आपके पास Redmi 13C है या फिर 30 सीरीज का कोई सा भी फ़ोन है, तो उसके अंदर जब भी आप किसी को कॉल करते हो या फिर किसी चीज़ को आप टच करते हो, टिक टिक की आवाज़ आती है, या इन तीनों बटन को जब भी प्रेस करते हो तो आपका फ़ोन वाइब्रेट करता है, या फिर आप जब भी किसी को नंबर मिलाते हो तो इस तरह से आपके फ़ोन में साउंड आता है। तो इस साउंड को आप अपने फ़ोन में कैसे बंद कर सकते हो? तो उसके लिए आपको जाना है सेटिंग पे, नीचे की साइड जाएंगे और यहाँ पे आपको दिख जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन, इस पर आपको टैप कर लेना है। नीचे की साइड जाना है तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा एडिशनल सेटिंग, इस पर आपको टैप कर लेना है। टैप करेंगे तो कुछ इस तरह से आएगा। तो यहाँ पे आपको दिख जाता है सिस्टम साउंड। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट नंबर पर दिख रहा होगा डायल पैड टून, यानी कि जब भी आप किसी को नंबर मिला रहे होंगे तो उस टाइम आपका टू टू की आवाज़ आती है। तो इसको जब बंद कर दोगे तो वो टू टू की आवाज़ आपके फ़ोन में बंद हो जाती है। बाकी टच साउंड है, यानी कि किसी भी चीज़ को आप टच कर रहे होंगे या फिर छू रहे होंगे तो आपका फ़ोन टू टू की आवाज़ करता है, तो वो भी टच करना बंद कर देगा। बाकी प्ले साउंड व्हेन लॉकिंग डिवाइस, इसको भी बंद कर लेना। जब भी आप अपने फ़ोन को लॉक करोगे तो आपका फ़ोन क्लिक या फिर एक खटाक का साउंड का ऑप्शन आता है, तो वो आना आपके फ़ोन में बंद हो जाएगा। बाकी ये है टॉकिंग स्क्रीनशॉट, जब भी स्क्रीनशॉट लेते हो तो आपका फ़ोन का साउंड आता है, तो मैं इसको ऑन करके रखता हूँ। बाकी अनइंस्टॉल, जब भी किसी ऐप को मतलब डिलीट मारते हो तो उसका भी साउंड आता है, तो इसको भी आपको ऑन करके रखना है। बाकी डिलीटिंग आइटम्स, यानी कि कभी भी आप कोई सॉन्ग साउंड हो या फिर मतलब रिंगटोन हो, फोटो वोटो, जब भी डिलीट करते हो एक साउंड आता है, तो उसको भी आपको सेट कर लेना है। बाकी प्ले साउंड विन चार्जिंग एंड कनेक्टेड, यानी कि जैसे ही आप अपने फ़ोन को चार्जिंग से कनेक्ट करते हो तो उसका भी साउंड आपके फ़ोन में आने लगता है। जैसे कि मैं एग्जांपल के लिए आपको दिखा दूं कि मेरे पास चार्जर है, तो इस तरह से आपके फ़ोन में साउंड आएगा। अगर आप मान चलो इसको बंद करके लगाते हो ना, अब देख रहे होंगे यहाँ पे कोई भी साउंड नहीं आया। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में इसको इनेबल करने से ये फ़ायदा होता है कि जैसे आपके फ़ोन में साउंड आएगा तो इससे पता भी चल जाता है सामने वाले का कि आपका फ़ोन चार्जिंग से कनेक्टेड हो चुका है। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में कर लेंगे। बाकी अब रही बात इन तीनों बटन को जब वाइब्रेशन करता है आपका फ़ोन तब, अब इसके लिए आपको यहाँ से ऐसे बैक करना है। यहाँ पर आपको दिख जाएगा वाइब्रेशन का ऑप्शन, तो यहाँ से आप जाके वाइब्रेशन को ऐसे बंद कर लेंगे। ठीक है, बंद करने के बाद एक ऑप्शन होता है हैप्टिक एंड साउंड का, तो वाइब्रेशन के ऊपर अलग से वीडियो बना रखी है, आपको वाइब्रेशन वाली वीडियो आप देख लीजिएगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए नमस्कार।